गाइस तो सामने होता है पूरा का पूरा स्क्वाड। तो ये ब्रिज कैप करने बैठे हैं। मैं अभी इनके साथ कुछ ऐसा करने वाला हूँ, ये जिंदगी में कभी दोबारा ब्रिज कैप नहीं करेंगे। तो मैं एक बंदे को नॉक कर देता हूँ और सीधा रश करने के लिए आ जाता हूँ। तो ये दो बंदा मुझ पे रश कर देते हैं। मतलब ये क्या, इनको मैं बहुत लग रहा हूँ। मैं एक ही स्प्रे में दोनों को ले लेता हूँ। गाइस अगर आपको ये स्प्रे पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जोर से कर देना। और इनका तीसरा बंदा सामने होता है तो मैं इसको भी मार देता हूँ। गाइस ठोको ना लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए